अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है सबकी। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और फिट होंगे। भाई कल का ब्लॉग डाल दिया और आज का स्टार्ट किया है। अभी अब देखते हैं कि ये वाला ब्लॉग कैसा जाएगा। मोबाइल खा के स्टार्ट तो कर लिया है। अभी चल रहे हैं हम बिन्ने के घर पे। उसने बोला कि घर आ जा, तो यस। ये देखो मोबाइल किस तरीके से यूज़ कर रहा है, ये छुप छुप के और ये भी सो रहे हैं सही तरीके से। भाई शाम के 5 बज रहे हैं और ये लोग ऐसे सो रहे हैं जैसे रात के कोई 3-4 बज रहे हैं। देख रहे हो ना आप लोग। और ये बैठा हुआ है हमारा भाई, जब से मोबाइल चला रहा है। बाकी तो दोस्त सो रहे हैं, ये जागा हुआ है और मैं जागा हुआ हूँ। क्यों भाई? लग रहा है मैं जाग रहा हूँ। लग तो ऐसा रहा कि तुम्हें भी सोना है बस, लेकिन जाग रहा है तू जबरदस्ती है। रात के 3 बजे सोने का तो यही हाल होगा। रात के 3 बजे सोते हैं, फिर सुबह जल्दी उठा देते हैं, उठना पड़ता है। ये भाई साहब भी बैठे थे, मुझे बोलते यार कंटेंट उठवा दो। मैं कंटेंट ढूंढने के लिए बैठा हूँ। यार तुम मेरे कंटेंट, मेरी की हो तुम की। यू आर माई की ऑफ कंटेंट, यू नो। सही समझ रहे ना? तो मैं चाबी सफर करूँ बंद कर, वो बंद तो कर दे। बाद में कंटिन्यू करेंगे ना। वी विल मीट यू राइट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। और भाई बाहर आ गया था दालसियों वाला, तो हम लोग जा रहे हैं दालसियों लेने। चलो भाई जल्दी से ले लो तुम दालसियों। काफ़ी दिनों बाद आया भाई, इससे दालसियों लेनी है। और ये सिक्योरिटी गार्ड की औलाद है ये रहा कयूम डेंजर मैन। दिनों से आ नहीं रहा था, ये गया हुआ था। बोल रहा है कि मेरी बेटी हुई है, इस वजह से मैं मसरूफ़ था। मुबारक हो भाई आपको, आपकी बेटी हुई है। सोयल दे दो उसको, 1000 रुपये दो। 1000 रुपये देना, ठीक है? इनके दे रहे हो 1000 रुपये। गुड गुड। ऐसे आप लोग भी गरीबों की मदद किया करें, सही है? तो भैया मैंने बोल दिया। 1000 दे दिया मैंने। फटाफट से तुम अच्छी सी दालसियों बना दो। इतने दिन जो नहीं आए ना, उसके पेनल्टी भी लगाना साथ में, थोड़ी एक्स्ट्रा भी देना तुम अब। और ये आए हैं आते साथ ही माशाल्लाह। कहाँ से आ रहे हैं? डेट पे गए हुए थे? पढ़ने जा रहा हूँ। अच्छा पढ़ने जा रहे हो, तो तैयार हो गए वैसे ही बाहर घूम रहे थे हैं? काम से गए थे। चलो ठीक है, अभी हम लोग दालसियों खा रहे हैं। आपने खानी है? अगर खानी है तो फटाफट से पैसे तो खा लो। भाई नज़र नहीं लगाओ यार। आए बड़े, जा रहे हो? जल्दी जाओ, वापस नहीं आना। मेरी दाल से मैं नज़र लगा रहा था। चल भाई यहाँ से फटाफट से बना दे भाई, फटाफट से। ये बाकर खानी वाला भी आ गया। और ये भाई हमने बनवा ली है। इसने आज ये आया ना बहुत दिनों बाद, इस वजह से हमने इससे ज़्यादा ली है भाई। मोहब्बत में दी, ज़्यादा ली नहीं है। वही ना, मतलब मोहब्बत में दी है ना, तो हमने ले ली। उसने दी, हमने ले ली। सही बात है ना? तुमने फोड़ भी दी आधे से ज़्यादा। फोड़नी नहीं है, तुम भी फोड़ दो। मैं भी फोड़ देता हूँ। और ये है हमारे एरिया का मशहूर मैकेनिक। देख लो, छोटा सा है लेकिन मशहूर कितना है। मेरी बाइक का काम अच्छा किया है ना? अच्छा किया था ना। ये है भाई प्रोफेशनल मैकेनिक है माशाल्लाह से। ये बड़ा हो गया, एक बार वो वर्कशॉप खोलेगा अपनी। ये पोयोवाइल 2.0 बनेगा। बोलेगा चौथे पे पाकिस्तान से भाई, जिसने यूके जाले इससे आगे काम करा ले बाइक का। जा रहे डकैती पे जा रहे हैं आप। हमारे लिए iPhone 13 लेकर आइएगा। सबसे पहले आपको लूटेंगे, हमको ही लूट लेंगे। 3 hours later. अस्सलाम वालेकुम। कहाँ स्टार्ट हो भाई? डेली आता है मेरे पास। हाँ फरहान भाई, आपके पास ये डेली आता है? हैं? बैठा के मेरी ये बैठा। फरहान भाई बोलने अभी जाओ यार, तंग नहीं करो यार, है ना फरहान भाई? 5 रुपए दो तुम। अबे भाई कौन से 60? डेली आओ, बताओ कौन सा डेली आओ। बताओ 65 रुपए, सॉरी 65 हो गए। ये सूद लग रहा है साथ साथ। 5 रुपए बिस्किट का वो खा गया पापड़। अबे भाई अजीब यार, यहाँ पे तो सूद लग रहे हैं ऐसे भाई। 5 रुपए का तुमने इतना सूद तो बैंक भी नहीं लगाता जितना तुम लगा रहे हो। 60 रुपए पे 5 रुपए ले रहे हैं ऊपर, देख रहे हैं इन्हें? सही ले रहे हैं। सही ले रहे हैं तो दे दे फिर मेरे। तुम दो, खुद दो भाई मेरे पास अभी पैसे नहीं है, मेरी इनकम अभी नहीं आई। देखो जेब खाली है यार। इनकम आती है मेरी अगले महीने की 32 तारीख को आएगी। यार ये वो 6 चपाल डाल लिए हैं। हाँ। और ये आ गया है अभी। अस्सलाम वालेकुम भाई। अब तुम डेली फंसोगे मेरे ब्लॉग्स में। हाँ मेरे कहा, मैं तो इधर आना जाना रहता है, तुम लोग बुला लेते हो। मशहूर ही अबे यार तुम मशहूर, बहुत फेम तुम्हें बहुत ज्यादा मिल रही है। संभाल नहीं पा रहे ना तुम इतनी फेम। जेब भर गई है ना। फरहान भाई बोल रहे हैं भाई मैं ब्लॉग देख रहा हूँ, उसमें मुझे वो एक अजीब सा बंदा नजर नहीं आ रहा। तेरी बात कर रहा हूँ। मैं तो डेली नजर आता हूँ। कौन नजर नहीं आ रहा? तू नजर नहीं आ रहा। समझ आई है ना फरहान भाई? यही है ना? देखो भी बोल रहे हैं हाँ यही था वो अजीब सा।
चैनल पे उन्होंने कुछ भी नहीं कहा यार, पीछे मिला हो जाए तो नाम कर रहे हो तुम लोग। और ये दोनों देखो बातें कर रहे हैं। क्या वो कौन सी बिजनेस की बातें कर रहे यार वो इधर बात कर रहे थे, हाई एक तो कोई आता है यार ये हैं? व्लॉग बनाना आ जाएंगे। व्लॉग जरूरी है भाई, तुम्हें नहीं पता यार। फ्राइज खानी है? हैं? खिलाऊं तुझे फ्राइज? शट अप। आते हैं नहीं, फ्राइज खिला दे क्या पाल लूं क्या तुम्हें? हैं? इधर से लगता है मुझे पालना पड़ेगा जेम तुम्हें। खिला रहा हूँ, सबर करना। जेम में खाऊंगा, आज से खिला रहा हूँ। आज से जेम खाएंगे, गुटखा मैं खाएंगे, इतनी चरस गंदी चीज़ पियेंगे। है ना ये। और भाई कैसी बातें कर रहा है तू ब्लॉग में यार, तू इन्फ्लुएंसर बन चुका है अब, तू लोगों को इस तरह से इन्फ्लुएंस करेगा। हाँ, इसी तरह मोटिवेट करते क्या लोग बन गया ये? गुटके पे जाए। ये इन्फ्लुएंसर बन गया। इधर आ टोपी इधर आओ ना। बोल रहा है, काट दियो है। ये बच्चा भाई रूबिक्स क्यूब सॉल्व करके दिखाएगा। देख रहे कितना जीनियस बच्चा है। और एक तू है। अबे मैं तो 1 सेकंड में करता हूँ ये। 1 सेकंड में तो लगता है हो नहीं पाएगा। 5 मिनट का टाइम दिया है। 5 मिनट का टाइम दिया है। क्या लगता है आराम हो जाएगा? 5 मिनट तो बहुत है बोल रहा है। मुझे तो लगता है नहीं होगा भाई। ये हो गया। अबे भाई लग तो ऐसा रहा है कि सॉल्व होने जा रहा है। एक हो गया तेरे को। ये करते रहा, अगर तुम्हें उसमें भेजेंगे वर्ल्ड चैंपियनशिप में। हैं? तुम भेजोगे? और अनलियास अंकल भेजेंगे। तुम खुद तो नहीं मिल जाओ कहीं। हम शेख भाई जा रहे हैं ना। आ जा। शेख भाई सबको छोड़ के जा रहे हैं बहुत दूर। जुमरात बता। थोड़ा हो गया है। एक साइड नहीं हो पा रही है। एक रह गया, बस एक रह गया। वाइट भी होगी, ब्लू रह गया। शेख भाई टाइमर लगा है? हाँ लगा हुआ है। कितना टाइम हो गया? 4 मिनट रह गए। अरे 4 मिनट में तो कर ही लेगा ये। अरे कर दिया भाई। 5 मिनट से पहले क्या बात है भाई। मुझे भी खा देना। जीनियस बच्चा था यार ये। आएगा आप देखना, लाजमी आएगा। ये भी व्लॉग देख रहे आ हैं। जाना, लेकिन तुम्हें काट देंगे। A few inches later. हाँ तो भाई अब हम लोग आ गए हैं घर पर और अब ये चल रही है यहाँ पे डिस्कशन। क्या डिस्कशन चल रही है भाई? मैंने सुबह भाई से बोला है 500 ये मिला है, 100 में मिलाता हूँ। हाँ। 2 सिंगर खाएंगे। 2 सिंगर खाएंगे, इसमें सुवैयल को तो नुकसान है। कैसे नुकसान है? हैं सुवैयल? नहीं मैं बता रहा हूँ तेरे ना। बदल। हाँ हिसाब से ना। नुकसान कैसे, इसका फायदा है 280 रुपए का सिंगर है। हाँ, सही है। 2 सिंगर लेंगे 40 रुपए से, उसमें से बचेंगे वो भी मेरे 100 रुपए वाले से। सही वो है। 40 रुपए ये रख लो। अबे सुवैयल ये तो उसने सही बोला है। 40 रुपए का फायदा है तुझे पे। मैं बोलता हूँ वजीर खजाना को हटा, इसको रख दो। इसको सीट पे बैठा। और शुएब भाई अपन दोनों क्या खा रहे हैं फिर? हैं? शुएब भाई बोल रहे हैं नहीं। ये अभी मसरूफ है मोबाइल में। अबे यार मेरे को भी लटका लो यार। सुवैयल मुझे भी लटका लो। तुम हम लोग का ब्लॉग बना, हम लोग कैसे जाते हैं? हम लोग गेट से बाहर निकलते हैं। चलो अब मैं भी चल रहा हूँ ना, ब्लॉग बनाता रहूंगा ना एंड तक। मेरा छोड़ दो। भाई इन दोनों ने तो जाके खा लिया था खाना बाहर से। और ये देखो सारा कुछ उल्टा पुल्टा हुआ है। इसको समेटना भी होता है भाई। आके लेट गया तुम। रोकर लगा दो, खुद कर लो। क्यों कर लो? 100 कौन रहा है यहाँ कमरा पे? किसका? हैं? 100 कौन रहा है? हैं? एक ये देखो ये दोनों अपना लड़ रहे हैं, हम दोनों अपना लड़ रहे हैं। तो भाई मैंने अभी अपना ऑर्डर किया है, जैसे आएगा मैं खाऊंगा और सो जाऊंगा। 7 मिनट की खाएंगे। कोई नहीं, जब तुमने खाया तो हमें तो नहीं बुलाया। मैंने सुला मारी, तुझे ही मारी। उसको सुला मारी ना, उससे तेरा उसका है। ओके शुएब भाई आ जाओ। हाँ तो भाई हमने मंगवा लिया अपना खाना, जब तक वो आएगा हम लोग करते हैं वेट। तो यस आज के लिए बस इतना ही, फिर हम लोग मिलेंगे इंशाल्लाह कल। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना। बाय बाय।